एक बार की बात है, एक छोटा तोता था, मिट्ठू। गर्मी का मौसम था और खाने के लिए उसके पास कुछ नहीं था। एक दिन उसने देखा कि लोग गर्मी से परेशान हैं और ठंडी चीजें ढूंढ रहे हैं। तभी उसे एक आइडिया आया, बर्फ बेचने का। मिट्ठू दूर पहाड़ों से बर्फ के छोटे छोटे टुकड़े लाता और शहर में बेचता। वो आवाज लगाता, ठंडी ठंडी बर्फ ले लो। शुरू में लोग हंसे, लेकिन जब उन्होंने बर्फ खरीदी तो उन्हें राहत मिली। धीरे धीरे मिट्ठू की बिक्री बढ़ने लगी। एक दिन तेज गर्मी में बर्फ जल्दी पिघलने लगी। मिट्ठू ने हार नहीं मानी। उसने पेड़ के नीचे छाया बनाकर बर्फ रखना शुरू किया। अब उसकी बर्फ देर तक ठंडी रहती और उसकी कमाई भी बढ़ गई। जल्द ही मिट्ठू खुश रहने लगा